दोस्तों नमस्कार। मैं श्यामनाथ यादव। खांसी बच्चों की पहली दवा ककरा सिंगी, अतीस, नागरमोथा, पीपर और जवासा, इन दवाओं को संभाग लेकर कूट पीस चूर्ण बना लें। 1-1.5 मटर के बराबर चूर्ण में शहद मिलाकर सुबह शाम चटाएं, फ़ायदा मिलेगा। दूसरी, दाक, पीपर, सोंठ संभाग ले लें, कूट पीस चूर्ण बना 1-1.5 मटर के बराबर चूर्ण घी और शहद से चटाएं, सुबह शाम फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ एक बात समझने वाली है कि जहाँ घी और शहद दोनों है तो घी और शहद सम भाग में नहीं इस्तेमाल करना चाहिए। तो जितना घी है उसका आधा शहद, या जितना शहद है उसका आधा घी। जैसे 5-5 ग्राम दवाएं हैं तो 5 ग्राम घी है तो 2.5 ग्राम शहद रहनी चाहिए, और अगर 5 ग्राम शहद है तो 2.5 ग्राम घी रहना चाहिए। जो ज़्यादा है उसका आधा दूसरा रहना चाहिए। इस बात पर आप लोग विशेष ध्यान देंगे, फ़ायदा मिलेगा। तीसरी, धनिया मिश्री, जो चावल बनाते समय धुला जाता है पानी से, उसी पानी में पीसकर आधा गिलास, या छोटा बच्चा है तो 2-3 चम्मच पिलाएं, फ़ायदा मिलेगा। और चौथी, दाक, अड़ूसा, हरड़, पीपर संभाग लेकर चूर्ण बना शहद के साथ चटाएं, सुबह शाम 1-1.5 मटर के बराबर, फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों स्वच्छता अपनाएं, शुद्ध खाएं, स्वस्थ रहें। नमस्कार।